भैया जी दिल्ली का फेमस नॉनवेज प्लेटर कितने रुपए में? 300 में मिलेगा सर। 300 रुपीज में भैया सारा आइटम आएगा ना? सारा आइटम आएगा नॉनवेज का इसमें। लगा दो भैया लगा दो, पता चलना क्या क्या आइटम आ रहा है। सबसे पहले हक्का नूडल्स। हक्का नूडल्स आ गया है। हाँ जी। इसमें भी काफी वेजिटेबल रहने वाले हैं। हाँ जी हाँ जी। ये लो भाई अपना हक्का नूडल आ गया सबसे पहले। ठीक है भैया, उसके बाद क्या आइटम आ जाएगा? उसके बाद आएगा चिकन मंचूरियन। चिकन मंचूरियन, ये लो भाई ये आ गया चिकन मंचूरियन। ये आ गया अपना चिकन मंचूरियन, बोनलेस पीस रहने वाले। बोनलेस पीस है सर। ठीक है भैया, ये अपना ग्रेवी चिकन मंचूरियन आ गया। उसके बाद क्या आ जाएगा भैया? उसके बाद आएगा चिली चिकन ड्राई। ये आ गई चिल्ली चिकन ड्राई। अरे बस में प्याज व्याज डाल रखा है। चिकन भी है भाई सब। ठीक है जी भैया, उसके बाद क्या आ जाएगा? चिकन सेजवान। ये आ गई अपना चिकन सेजवान। हाँ जी। ये लो भाई, वे कितने पीस मिलते हैं एक आइटम के? टोटल 8 पीस रहेगा सर। ठीक है भैया, उसके बाद क्या आ जाएगा? इसका आएगा गार्लिक चिकन। ये आ गया अपना गार्लिक चिकन। हाँ जी। ये लो भाई, ठीक है। तो भैया प्लेटर हमारा कंप्लीट हो गया क्या? कंप्लीट हो गया। कितने रुपए में? सिर्फ 300 रुपए में सर। अगर भैया कोई खाना चाहे तो कहाँ पे आना पड़ेगा? CR पार्क मार्केट नंबर 1 शॉप नंबर 7 में आना पड़ेगा सर।